नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल दीपक कुमार सोहता में। दोस्तों, मेरा बहुत ही शौक है किताबें पढ़ने का। और जब ये लॉकडाउन लगा आज से 1.5 साल के करीब, तो मेरे पास कुछ किताबें थी जो मैं पढ़ चुका था। इसके अलावा मैं फ़ोन पर भी जो है वो किताबें डाउनलोड करके पढ़ता रहता हूँ। लेकिन दोस्तों, जो एक हार्ड बुक पढ़ने में या एक जो हमें पुरानी आदत पड़ी हुई है कि किताब हो हाथ में और किताब पढ़ने में जो मज़ा आता है वो फ़ोन पर या वो डिजिटल पढ़ने में नहीं आता। आंखों पर भी असर होता है उसकी लाइट का, फ़ोन की। तो दोस्तों, मैं काफ़ी समय से सोच रहा था कि मैं कुछ किताबें जो है वो मंगवाऊँ। हमारे यहाँ पर शहर में जो है वो बहुत बड़ी किताबों की मार्केट लगती है। सो मैं काफ़ी समय से प्लान कर रहा था, लेकिन मेरे एक दोस्त ने बताया कि तुम अमेज़न से जो है वो किताबें मंगवा लो और तुम्हें काफ़ी अच्छी प्राइस पे मिल जाएंगी। तो दोस्तों, मैंने कुछ किताबें जो है वो अमेज़न से मंगाई हैं। सभी जो है वो मोटिवेशनल किस्म की किताबें हैं, क्योंकि मैं इसी तरह की किताबें पढ़ना पसंद करता हूँ। तो दोस्तों, आज इसकी इनबॉक्सिंग का जो है वो अनबॉक्सिंग का मैंने जो है वो वीडियो बनाया है। उम्मीद करता हूँ आपको किताबें अच्छी लगेंगी और वीडियो भी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, ये जो है पहली किताबों का जो ऑर्डर आया था, इसको मैंने खोल कर चेक कर लिया है, क्योंकि मुझे था पहली, क्योंकि ये अलग अलग करके आया है, 2-3 बार करके आया है। ठीक है। तो दोस्तों, पहले तो ये जो है वो 4 किताबें आई थी। पहला जो है ये दोस्तों इस तरह का जो एक पैकेट आया था। ये मैंने 3 पैकेट आए हैं। ये दरअसल अलग अलग तरह से आए थे, क्योंकि पहला एक दिन आ गया, दूसरा 2 दिन बाद आया। तो ये टोटल जो है 13 किताबें थी जो मैंने मंगवाई थी। तो इसको मैंने खोल कर चेक कर लिया था। ठीक है। तो दोस्तों, भी ये खुला हुआ है, मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ। ये जो है पहली जो है मैंने किताब मंगवाई थी, ये पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की है। ठीक है दोस्तों। दूसरी जो है बेबीलोन का सबसे अमीर आदमी। दूसरी है, इसके बाद जो दोस्तों अगली किताब है थिंक एंड ग्रो रिच, सोचिए और अमीर बनिए। और उसके बाद जो है दोस्तों श्रीमद् भगवत गीता, जो मुझे बहुत पसंद है। पहले मेरे पास हुआ करती थी, लेकिन किसी कारण से कहीं मिसप्लेस हो गई, तो दोस्तों इसको मैंने दोबारा मंगवाया। इसके बाद जो है ये दोस्तों अलग तरह से पैकेट आया था। ये 2 किताबें अलग से आई थी। तो इसमें जो दोस्तों किताब है सीक्रेट ऑफ मिलियनेयर माइंड, बहुत अच्छी किताब है। और इसके बाद अगली किताब है आपके अवचेतन मन की शक्ति। और उसके बाद ये जो है नेक्स्ट पैकेट है, इसमें जो है 6 किताबें आई थी इकट्ठी। इसमें जो पहली किताब है वो है रॉबिन शर्मा जी की 5 AM क्लब। उसके बाद दोस्तों डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम की किताब है अग्नि की उड़ान। उसके बाद दोस्तों ये एक और किताब है अति प्रभावशाली लोगों की 7 आदतें। और अगली 3 किताबें हैं दोस्तों, सॉरी 3 नहीं 4 है। और अगली किताब है दुनिया का महान सेल्समैन, अल्केमिस्ट। ये भी बहुत अच्छी किताब है, अल्केमिस्ट। और दोस्तों उससे अगली किताब है सबसे मुश्किल काम सबसे पहले करें। कई बार बोलने में थोड़ा दोस्तों गलती हो जाती है, उसके लिए माफी चाहूंगा। सबसे मुश्किल काम सबसे पहले करें। और ब्रायन ट्रेसी जी की किताब है, हिंदी लैंग्वेज में ही सारी किताबें मंगवाई। और दोस्तों ये एक बहुत बढ़िया किताब है, अगर आपको कभी जिंदगी में मौका मिले तो इस किताब को जरूर पढ़िए। रिच डैड पुअर डैड, रॉबर्ट T. कियोसाकी की है। क्योंकि हमारी जो एजुकेशन है, ज्यादातर हमारे को इस तरह की एजुकेशन दी जाती है कि पैसा कमाना कैसे है, लेकिन पैसे को किस तरह से कमाया जाता है, किस तरह से उसको संभाला जाता है और किस तरह से उसको ग्रो किया जाता है, दोस्तों रॉबर्ट T. कियोसाकी यहाँ पर अपने 2 डैड के माध्यम से समझाते हैं। दोस्तों इन किताबों के ऊपर भी मेरा जो है वो टाइम टू टाइम मैं वीडियो बनाऊंगा। इसके अलावा मेरे पास कुछ पुरानी किताबें भी हैं। इसके अलावा दोस्तों मेरे पास कुछ पुरानी किताबें भी हैं जो मैं पढ़ता रहता हूँ। उसमें सबसे पहली जो है मेरी सबसे फेवरेट किताब है लोक व्यवहार, यानी लोगों से बातचीत करने की कला। ये मेरी बहुत पुरानी किताब है, तकरीबन पिछले 8-10 साल से मेरे पास है और मैं इसको रेगुलर पढ़ता रहता हूँ। इसके बाद दोस्तों सफलता के 251 स्वर्णिम सूत्र, ये भी बहुत पुरानी किताब है, तकरीबन 10-12 साल से मेरे पास ही है और मैं इसको पढ़ता रहता हूँ जब भी कभी समय मिले।
और इसके अलावा दोस्तों ये भी मेरे पास बहुत पहले से किताब है, जीत आपकी, शिव खेड़ा जी की किताब है। ये मेरे पास पहले की किताब है जो मैं पढ़ता रहता हूँ, तकरीबन 8-10 साल से मेरे पास है। सो दोस्तों ये मैंने कुछ नई किताबें जो हैं वो ऑर्डर की हैं अमेज़ॉन से। अगर आपको अच्छा लगा वो वीडियो तो दोस्तों अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ शेयर जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों जहाँ रहिए खुश रहिए, अच्छी किताबें पढ़ते रहिए। जय हिंद।